वेलकम टू माय चैनल ट्रिकी स्टडी। तो आप सभी का हमारे चैनल ट्रिकी स्टडी में स्वागत है। तो गाइज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल ट्रिकी स्टडी को। तो गाइज आज हम लोग पढ़ने वाले हैं डीजल मैकेनिक ट्रेड वाले जो हैं उसके लिए यह चैप्टर है आपका जो LPCVD 2 से रिलेटेड है। ठीक है गाइज, तो चैप्टर 2 हम लोग पढ़ने वाले हैं। चैप्टर 1 जो हम लोग पहले ही कर चुके हैं, मेन पार्ट्स ऑफ एन इंजन, और चैप्टर 2 में हम लोग पढ़ने वाले हैं इंजन ऑपरेशन। तो गाइज हम लोग चैप्टर 2 में पढ़ने वाले हैं इंजन ऑपरेशन। ठीक है, और इंजन ऑपरेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या क्या, आप लोग देख लीजिए। तो इंजन ऑपरेशन में हम लोग करने वाले हैं SI CI इंजन, पेट्रोल या डीजल इंजन किस प्रकार का इंजन है, IC इंजन यानी कि इंटरनल कंबसन इंजन क्या किस टाइप का इंजन है, 2 स्ट्रोक 4 स्ट्रोक इंजन, ठीक है, और सक्शन स्ट्रोक या कंप्रेशन स्ट्रोक, पावर स्ट्रोक या फिर वर्किंग स्ट्रोक या फिर एग्जॉस्ट स्ट्रोक। तो ये सब सारे हम लोग आज को पढ़ने वाले हैं। ठीक है, जो कि आपका सिलेबस से रिलेटेड है। ठीक है गाइज, और सारा मैं जो है इसका ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को आप लोग को बताऊंगा। तो आप लोग को अगर अच्छी लगे गाइज तो एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं अभी चैप्टर बाय चैप्टर सभी चैप्टर का जो है आपका जो है ट्रेड पेपर का ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन अपलोड करूंगा। ठीक है गाइज, और गाइज यहाँ पर बार बार आ रहा है सब्सक्राइब, तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा गाइज। चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। तो गाइज आज का जो पहला प्रश्न है आपका वह है इंटरनल कंबसन इंजन का प्रकार है। तो बताइए इंटरनल कंबसन का इंजन कौन सा, इंजन का प्रकार कौन सा है, स्टीम इंजन, डीजल इंजन, टरबाइन इंजन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा इंटरनल कंबसन इंजन है, स्टीम इंजन, डीजल इंजन, टरबाइन इंजन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो गाइज इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। डीजल इंजन को बोलते हैं हम लोग इंटरनल कंबसन इंजन। ठीक है गाइज, तो डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन जो होता है उसको बोलते हैं हम लोग इंटरनल कंबसन इंजन। तो इसका आंसर क्या होगा गाइज, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है गाइज, तो आपका बी नंबर आंसर इसका हो जाएगा। ठीक है गाइज, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है गाइज एक्सटर्नल कंबसन इंजन का प्रकार। तो आप लोग को बताना है कि एक्सटर्नल कंबसन इंजन किस प्रकार का इंजन है, स्टीम इंजन, टरबाइन इंजन, डीजल इंजन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग को बताना है कि इनमें से कौन सा जो है एक्सटर्नल कंबसन इंजन है। तो आप लोग बताइए कि एक्सटर्नल कंबसन इंजन इसमें से कौन सा है, स्टीम इंजन है या फिर टरबाइन इंजन या फिर डीजल इंजन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो गाइस पहला नंबर तो डीजल इंजन तो होगा ही नहीं, क्योंकि यह क्या है इंटरनल कंबसन इंजन है। तो अब क्या बच गया, स्टीम इंजन और टरबाइन इंजन। तो स्टीम इंजन और टरबाइन इंजन जो होता है गाइज यह एक्सटर्नल कंबसन इंजन होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए और बी दोनों। ठीक है गाइज, यहाँ पर दोनों नहीं दिया हुआ है लेकिन ए और बी दोनों होगा। ठीक है गाइज, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइज। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है वो है क्वेश्चन नंबर 3। तो क्वेश्चन नंबर 3 में आपसे पूछा गया है कि निम्न में से किस ईंधन का प्रयोग स्पार्क इग्निशन इंजन में किया जाता है। तो आप लोग को बताना है कि स्पार्क इग्निशन इंजन में किस इंजन का प्रयोग किया जाता है, पेट्रोल इंजन, डीजल इंजन, गैस इंजन या फिर स्टीम इंजन। तो बताना है कि कौन सा इंजन जो है स्पार्क इग्निशन इंजन है, किसमें स्पार्क प्लग लगा करके हम लोग स्पार्क प्लग का प्रयोग करते हैं। ठीक है, पेट्रोल इंजन में, डीजल इंजन में, गैस इंजन में या फिर स्टीम इंजन में। तो आप लोग को इसका आंसर पता होना चाहिए गाइज कि पेट्रोल इंजन में। ठीक है, पेट्रोल इंजन में हम लोग स्पार्क प्लग का प्रयोग करते हैं, इसलिए स्पार्क इग्निशन इंजन बोलते हैं पेट्रोल इंजन को। ठीक है गाइज, आप लोग बाइक में भी खास करके देख सकते हैं कि स्पार्क प्लग लगा हुआ रहता है, जिसके सहायता से क्या करते हैं हम लोग फ्यूल को जलाते हैं। ठीक है, वहाँ से चिंगारी क्रिएट करते हैं, उसमें उसी चिंगारी के द्वारा हम लोग फ्यूल जलाते हैं और कंबसन होता है। ठीक है, और फिर पिस्टन ऊपर नीचे करने लगता है और लीनियर मोशन को रोटरी मोशन में चेंज करता है। इस तरह से रियर व्हील तक पावर जाता है और फिर गाड़ी चलने लगती है। ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा गाइज, स्पार्क इग्निशन इंजन कौन सा है, पेट्रोल इंजन है। ठीक है गाइज, आपके सभी क्वेश्चन जो है महत्वपूर्ण टाइप के मैं यहाँ पर इंक्लूडेड किया हूँ, क्योंकि बहुत ही छांट के मैं क्वेश्चन अपलोड किया हूँ। तो आप लोग अंत तक जरूर देखिए, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा गाइज। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 4 आपसे पूछा गया है कि निम्न में से किस ईंधन का प्रयोग कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन में किया जाता है। तो आप लोग को बताना है कि कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन, वहाँ पर था क्या गाइज, स्पार्क इग्निशन इंजन। तो स्पार्क इग्निशन इंजन हम लोग किसको बोलते थे, पेट्रोल इंजन को। तो यहाँ पर कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन है तो किसको बोलेंगे, पेट्रोल इंजन को या फिर डीजल इंजन को या फिर गैस इंजन को या फिर पेट्रोल और हवा का मिश्रण। तो आपको बताना है कि कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन कौन सा है। तो गाइज पेट्रोल इंजन तो होगा ही नहीं, पहला नंबर बात। तो कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन जो होता है गाइज वो होता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा गाइज डीजल इंजन। तो डीजल इंजन को हम लोग क्या बोलते हैं, कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा गाइज, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आंसर होगा। डीजल इंजन को हम लोग बोलते हैं कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन, और पेट्रोल इंजन किसको बोलते हैं, स्पार्क इंजन को बोलते हैं हम लोग स्पार्क इग्निशन को बोलते हैं पेट्रोल इंजन, और कंप्रेस्ड इग्निशन को बोलते हैं हम लोग डीजल इंजन। ठीक है, कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन में, डीजल इंजन को हम लोग कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन इसलिए बोलते हैं गाइज क्योंकि इसमें स्पार्क प्लग नहीं लगा हुआ रहता है, इसमें इंजेक्टर लगा हुआ रहता है, जिसमें कि डीजल को
डीजल को इंजेक्ट किया जाता है और इंजेक्ट करने के बाद जो होता है, जो टेम्परेचर वहाँ पर उसका कंबसन चैम्बर में रहता है, उसको गेन उसके द्वारा जो होता है वह जलता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डीजल इंजन। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइज, क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 में आपसे पूछा गया है कि सिलेंडर में ऊपरी सीमा तथा निचली सीमा क्या कहलाती है। तो गाइज ये होता है ऊपरी सीमा, सिलेंडर में ये होता है निचली सीमा। तो ऊपरी सीमा को बोलते हैं हम लोग टॉप डेड सेंटर यानी कि TDC, और निचली सीमा को क्या बोलते हैं गाइज, बॉटम डेड सेंटर यानी कि BDC। तो नीचे में रहेगा तो बॉटम बोलेंगे, ऊपर रहेगा तो टॉप बोलेंगे। तो क्या आ जाएगा, टॉप डेड सेंटर ऊपर वाला और निचले वाला को क्या बोलते हैं, बॉटम डेड सेंटर। तो क्या आ जाएगा, TDC और BDC। तो देखिए यहाँ पर TDC और BDC कहाँ पर है, तो ऑप्शन नंबर बी में आपका TDC तथा BDC। तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका सही आंसर, ठीक है गाइज। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 में आपसे पूछा गया है कि पिस्टन की दिशा कंप्रेशन स्ट्रोक में होता है। बताइए कि पिस्टन की जो दिशा होती है कंप्रेशन स्ट्रोक में क्या होती है, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ, या फिर BDC से TDC, BDC से TDC, या फिर A और C दोनों। तो गाइज मैं बता देता हूँ कि सक्शन स्ट्रोक जो होता है क्या होता है, सक्शन ये होता है टॉप डेड सेंटर यानी कि TDC, और ये होता है बॉटम डेड सेंटर यानी कि BDC, ठीक है गाइज। तो एक्चुअली में होता क्या है यहाँ पर, देखिए मैं बता देता हूँ आपको। तो जैसे ही सक्शन स्ट्रोक के दौरान क्या होता है, पिस्टन जो होता है, पिस्टन क्या करता है, नीचे आता है। कहाँ आता है गाइज, पिस्टन धीरे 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 नीचे आ जाता है, ठीक है। और यहाँ से यहाँ पर बल्ब लगा हुआ रहता है, बल्ब से होकर क्या करता है, चार्ज इंटर करता है, ठीक है। तो सक्शन स्ट्रोक के दौरान किधर जाता है पिस्टन, पिस्टन नीचे जाता है, ठीक है। और कंप्रेशन स्ट्रोक, कंप्रेशन स्ट्रोक में क्या होता है, उसी को यहाँ पर जो गैप में जो चार्ज आता है, एयर और फ्यूल का मिक्सचर आता है, उसको क्या करता है, कंप्रेस करता है। तो कंप्रेस करेगा तो क्या होगा, पिस्टन पिस्टन सिलेंडर के अंदर ऊपर जाएगा, ऊपर की ओर जाएगा, ठीक है। सिलेंडर के अंदर पिस्टन कहाँ जाएगा, ऊपर की ओर जाएगा। तो फिर BDC से TDC की ओर जाएगा, TDC की ओर जाएगा, ठीक है। BDC से TDC की ओर जाएगा, मतलब कि कंप्रेशन स्ट्रोक में BDC से किधर जाएगा, TDC यानी कि बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर। तो क्या होगा, नीचे से ऊपर की ओर जा रही है, तो नीचे से ऊपर की ओर। तो आप लोग को क्या पूछा गया, कंप्रेशन स्ट्रोक में क्या होता है, तो क्या हो जाएगा, नीचे से ऊपर की ओर जाती है, ठीक है। किधर जाती है, नीचे से ऊपर की ओर जाती है यानी कि बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर। तो क्या हो जाएगा, C नंबर आंसर हो जाएगा, बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर, और नीचे से ऊपर, और B नंबर दोनों हो जाएगा। तो B और C दोनों इसका आंसर हो जाएगा गाइस, ठीक है। आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना है, दोनों इसका आंसर होगा, ठीक है। तो कंप्रेशन स्ट्रोक और वर्किंग स्ट्रोक में क्या होता है गाइस, जिसको हम लोग पावर स्ट्रोक बोलते हैं। यहाँ पर जो होता है इंजेक्टर लगा हुआ रहता है ऊपर में, ठीक है। यहाँ पर इंजेक्टर, सॉरी गाइस, यहाँ पर इंजेक्टर रहेगा, या फिर डीजल इंजन रहे तो यहाँ पर क्या रहेगा, स्पार्क प्लग इंजेक्टर, और अगर पेट्रोल इंजन रहे तो स्पार्क प्लग रहेगा, ठीक है। और यहाँ से जैसे ही क्या करता है, जलता है पेट्रोल या डीजल, तो क्या करता है, यहाँ पर कंप्रेस करता है पिस्टन को, और पिस्टन नीचे आ जाता है। तो पावर स्ट्रोक में पिस्टन नीचे आता है, ठीक है। और एग्जॉस्ट स्ट्रोक में फिर पिस्टन ऊपर की ओर जाता है यानी कि बॉटम डेड से टॉप डेड सेंटर की ओर। तो आप लोग को याद रखना है कि कैसे कैसे जाता है, क्या जाता है, पहले सबसे पहले सक्शन स्ट्रोक में नीचे आता है यानी कि टॉप डेड से बॉटम डेड। उसके बाद फिर क्या होता है गाइस, सेक्शन के बाद कंप्रेशन स्ट्रोक, कंप्रेशन नीचे से ऊपर जाता है यानी बॉटम से टॉप डेड सेंटर जाता है। और फिर आता है क्या, पावर स्ट्रोक, पावर स्ट्रोक यानी वर्किंग स्ट्रोक, जिसमें क्या होता है, पेट्रोल जलता है, ठीक है। तो मिक्सचर जलता है, तो उसमें कौन सा नीचे की ओर आता है, ठीक है, पिस्टन नीचे की ओर आता है यानी कि टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की ओर। और फिर सक्शन स्ट्रोक में किधर जाता है, नीचे से ऊपर की ओर जाता है, और इसको बोलते हैं सक्शन इलेक्ट्रॉनिक बॉटम डेड से टॉप डेड सेंटर की ओर, ठीक है। तो इसका आंसर दोनों हो जाएगा, B और C। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है गाइज। आप लोगों को कहीं कोई कंफ्यूजन हो गाइज तो कमेंट करके पूछिएगा, मैं बताऊंगा, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 में आपसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 7 में आपसे पूछा गया है कि गैस के फैलने पर पिस्टन की दिशा। तो बताइए कि गैस के फैलने पर पिस्टन की दिशा क्या होती है, ऊपर ऊपर की ओर, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ, TDC से BDC, या फिर A और C दोनों। तो अभी हम बताएं कि बताइए कि क्या होगा, गैस के फैलने पर पिस्टन की दिशा क्या होगी, अभी हम तुरंत बताएं गाइज। एक्चुअली देखिए क्या होगा, कंप्रेशन स्ट्रोक में क्या होगा, पिस्टन ऊपर की ओर जाएगा। तो पिस्टन ऊपर की ओर जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा, जगह और छोटी होती जाएगी। तो छोटी होती जाएगी तो क्या होगी, गैस और सिकुड़ती जाएगी यानी कि, और कंप्रेस्ड होती जाएगी यानी कि कॉम्पैक्ट होती जाएगी, ठीक है। तो उसमें तो क्या होगा, गैस फैलेगी नहीं। लेकिन यहाँ जैसे ही ब्लास्ट करती है, ठीक है, यह फ्यूल मिक्सचर जो है ब्लास्ट करती है, तो क्या करती है, पिस्टन अचानक से नीचे की ओर आता है, और यह गैस जो होती है फैल जाती है। तो कौन सा स्ट्रोक में गैस फैलती है, गैस फैलती है आपका जाके वर्किंग स्ट्रोक या फिर पावर स्ट्रोक में, ठीक है। और वर्किंग स्ट्रोक, पावर स्ट्रोक में पिस्टन कहाँ से कहाँ जाती है, आप लोग को हम पहले ही बता चुके हैं, ऊपर से नीचे की ओर आती है, ऊपर से नीचे की ओर आती है, मतलब कि क्या, टॉप डेड सेंटर से
बॉटम डेड सेंटर की ओर आती है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की ओर सी नंबर हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, ऊपर से नीचे और ए नंबर दोनों हो जाएगा। तो ए और सी दोनों, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। ठीक है गाइज, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइज। आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो गाइज तो लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट शेयर भी कीजिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 8 में आपसे पूछा गया है कि समय से पहले किसी बल्ब का खुलना क्या कहलाता है। तो आप लोग को बताना है कि समय से पहले खुल जाना किसी बल्ब को क्या कहलाता है, बल्ब लीड, बल्ब लेग, बल्ब ओवरलैप, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग को बताना है कि क्या कहलाता है। तो गाइज, समय से अगर पहले खुल जाए, जिस समय पर खुलना चाहिए बल्ब को उस समय पर ना खुल कर अगर उससे पहले खुलता है बल्ब, तो उसको क्या बोलते हैं, बल्ब लीड बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं गाइज, वल्व लीड, किया पहले ही खुल जाता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, वल्व लीड बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि समय के बाद किसी बल्ब का खुलना क्या कहलाता है। तो समय के बाद किसी बल्ब का खुलना क्या कहलाएगा, वल्व लीड, वल्व लेग, वल्व ओवरलैप, या फिर इनमें से कोई नहीं। हम लोग पढ़े थे कि समय के पहले अगर कोई बल्ब खुलता है तो उसको बोलते हैं हम लोग वल्व लीड, लेकिन अगर समय के बाद कोई बल्ब खुलेगा गाइज तो उसको क्या बोलते हैं, वल्व लेग बोलते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। ठीक है गाइज, गाइज फिर से मैं बोल रहा हूँ कि अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, क्योंकि मैं इसी तरह का भी प्रत्येक चैप्टर का वीडियो में ऑब्जेक्टिव टाइप के लाऊंगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं यहाँ पर 10 नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछ रहा है। तो 10 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से डीजल इंजन कंप्रेशन प्रेशर है। तो आपको बताना है कि डीजल इंजन का कंप्रेशन प्रेशर जो होता है, कंप्रेशन प्रेशर जो होता है यानी कि दाब जो होता है, उसका कंप्रेशन का जो दाब होता है वह कितना होता है, 300 से 500 पाउंड प्रति वर्ग इंच, 350 से 500 पाउंड प्रति वर्ग इंच, 300 से 550 पाउंड प्रति वर्ग इंच, या फिर 350 से 550 पाउंड प्रति वर्ग इंच। तो आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए जल्दी से आप लोग बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। तो गाइज इसका जो सही आंसर होगा वह होगा 350 से 550 पाउंड प्रति वर्ग इंच। तो डीजल इंजन का जो कंप्रेशन प्रेशर होता है, डीजल इंजन आप लोग को याद रखना है, डीजल इंजन को क्या बोलते हैं, कंप्रेस्ड इग्निशन इंजन बोलते हैं। तो इसका जो प्रेशर होता है ना, कंप्रेशन प्रेशर, वह कितना होता है, 350 से लेकर के 550 पाउंड प्रति वर्ग इंच तक होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे की ओर कौन सा क्वेश्चन है। तो आगे की ओर आपका क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 में आपसे यह पूछा गया है कि पेट्रोल इंजन में ईंधन किसके द्वारा प्रज्वलित किया जाता है। तो आप बताइए, अभी इस टाइप का मैं क्वेश्चन करा चुका हूँ कि पेट्रोल इंजन में ईंधन जो होता है किसके द्वारा प्रज्वलित किया जाता है, स्पार्क के द्वारा, दहन कक्ष के द्वारा, संपीड़न इग्निशन के द्वारा, या दहन के लिए संपीड़न वायु के उच्च तापमान से। तो आप लोग बताइए कि पेट्रोल इंजन में ईंधन किसके द्वारा प्रज्वलित किया जाता है, आप लोग को ये बताना है। तो गाइज इसका मैं पहले ही बता चुका हूँ इस टाइप का क्वेश्चन का आंसर, तो आप लोग इसको कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है गाइज, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका 12 है। क्वेश्चन नंबर 12 में आपसे पूछा गया कि डीजल इंजन में ईंधन किसके द्वारा प्रज्वलित होता है। तो डीजल इंजन में ईंधन किसके द्वारा प्रज्वलित होता है, स्पार्क के द्वारा। तो स्पार्क के द्वारा तो नहीं होगा गाइज, आप लोग को पता है दहन कक्ष, दहन कक्ष का मतलब होता है कंबसन चैम्बर। तो कंबसन चैम्बर, संपीड़न इग्निशन यानी कि कंप्रेशन इग्निशन, या फिर कंप्रेशन इग्निशन, और या फिर यहाँ पर दिया हुआ है दहन के लिए संपीड़ित वायु के उच्च तापमान से। तो बताइए कौन सा होगा, दहन के लिए यानी कंबसन के लिए जो होगा संपीड़ित वायु यानी कंप्रेस्ड एयर जो है उसके उच्च तापमान से। गाइस तो इसका क्या हो जाएगा, तो आप लोग को बताना है क्या हो जाएगा इसका आंसर। तो गाइज इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दहन के लिए यानी कि कंबसन के लिए क्या चाहिए उसको, संपीड़ित आयु यानी कि कंप्रेस्ड एयर के उच्च तापमान। तो उसको हम लोग क्या बताए थे कि डीजल इंजन में क्या होता है, हम लोग इंजेक्टर लगा देते हैं, और इंजेक्टर लगा देने से क्या होता है, डीजल को छिड़कता है, और उसका जो वायु का टेम्परेचर रहता है उससे वह गैन उससे जलता है, उतना वायु का टेम्परेचर इतना हाई हो जाता है संपीड़न के द्वारा, कंप्रेशन के द्वारा, कंप्रेशन करके इतना हाई कर देते हैं टेम्परेचर उसका कि उसी के द्वारा क्या करता है, डीजल जल जाता है। तो दहन के लिए जो होगा, कंबसन के लिए कंप्रेस्ड एयर की उच्च तापमान से यह जलता है। तो क्या हो जाएगा गाइज, इसका प्रज्वलित होता है। इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है गाइज, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है 13 नंबर में आपसे यह पूछा गया है कि दो स्टॉक यानी कि 2 स्टॉक इंजन में एक चक्र पूरा होता है। तो 2 स्टॉक इंजन में एक चक्र पूरा होता है पिस्टन के 4 स्टॉक अथवा क्रैंक की 2 परिक्रमा में, पिस्टन के 2 स्टॉक अथवा क्रैंक की 1 परिक्रमा में, पिस्टन के 2 स्टॉक अथवा क्रैंक की 2 परिक्रमा में, या फिर पिस्टन के 2 स्टॉक अथवा क्रैंक की 2 परिक्रमा में। आप लोग को बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, कि 2 स्टॉक इंजन में एक चक्र पूरा होता है। बताना है कि कैसे पूरा होता है, पिस्टन के 4 स्ट्रोक अथवा क्रैंक की 2
परिक्रमा में। तो गाइज यहाँ पर तो आप लोग को सबसे पहले पता होना चाहिए कि 2 स्टॉक है, तो क्या हो जाएगा, पिस्टन के 2 स्टॉक होगा। ठीक है, क्या होगा, पिस्टन के 2 स्टॉक होगा और क्रैंक की क्या होगा, 1 परिक्रमा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी सही आंसर होगा। ठीक है, क्रैंक की 1 परिक्रमा होगी, लेकिन पिस्टन का क्या हो जाएगा, 2 स्टॉक। एक हो जाएगा टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर, एक हो जाएगा बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर। तो 2 स्टॉक हो जाता है। एक स्टॉक होता है कंप्लीट ऊपर से नीचे अगर आ गया तो यह हो गया एक स्टॉक। टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर आ गया तो 1 स्टॉक, या फिर बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर की ओर चला गया तो यह कंप्लीट 1 स्टॉक होता है। ठीक है गाइज, ठीक है गाइज। और क्रैंक शाफ्ट जो होता है एक बार पूरी परिक्रमा कर दे तो उसको बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं गाइज, एक बार पूरी परिक्रमा कर दे तो उसको बोलते हैं क्रैंक की 1 परिक्रमा। ठीक है गाइज। तो चलिए यहाँ पर इसी प्रकार 2 स्टॉक में क्या होता है, 2 स्टॉक चलता है और क्रैंक की 1 परिक्रमा पूरी होती है। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका है 14। क्वेश्चन नंबर 14 में आपसे पूछा गया कि 4 स्टॉक इंजन में 1 चक्र पूरा होता है, बताइए उसी प्रकार का 4 स्टॉक इंजन में कि 1 चक्र जो पूरा होगा कितने पिस्टन के 4 स्ट्रोक अथवा क्रैंक की 2 परिक्रमा में, और फिर या फिर पिस्टन के 2 स्टॉक अथवा क्रैंक की 1 परिक्रमा में, पिस्टन के 2 स्टॉक अथवा क्रैंक की 2 परिक्रमा में, पिस्टन के 2 स्टॉक अथवा क्रैंक की 2 परिक्रमा में। तो 4 स्टॉक है गाइस, सबसे पहले पता होना चाहिए कि 4 स्टॉक में क्या होगा, पिस्टन 4 बार जाएगा, यानी कि टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड, बॉटम डेड से टॉप डेड, टॉप डेड से फिर बॉटम डेड, बॉटम डेड से फिर टॉप डेड। इस तरह से 4 स्टॉक होगा। एक स्टॉक में सक्शन, फिर दूसरा स्टॉक में कंप्रेशन, तीसरा स्टॉक में क्या हो जाएगा, पावर स्टॉक हो जाएगा, चौथा स्टॉक में एग्जॉस्ट स्टॉक। तो 4 स्ट्रोक होता है। तो पिस्टन का भी क्या होगा, 4 बार होगा स्ट्रोक, पिस्टन का 4 स्ट्रोक होगा। और जब 4 स्ट्रोक, 2 स्ट्रोक में क्या होता है कि क्रैंकशाफ्ट 1 बार पूरा घूम जाता है। तो 4 स्ट्रोक में कितना बार घूम जाएगा गाइज, तो 2 बार पूरी घूम जाएगा। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा गाइज कि पिस्टन के 4 स्ट्रोक अथवा क्रैंक की 2 परिक्रमा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है गाइज, चलिए देखते हैं फिर क्वेश्चन नंबर 15 क्या पूछा गया आपसे। क्वेश्चन नंबर 15 आपसे पूछा गया कि इनलेट वाल्व निम्न में से कहाँ पर खुलता है। तो आप लोग को बताना है कि इनलेट वाल्व जो है कहाँ पर खुलता है, बॉटम डेड सेंटर, टॉप डेड सेंटर, या फिर डीडीटी या फिर बीटीसी। तो गाइज बीटीसी और डीडीटी तो ये कुछ होता ही नहीं है, ऐसे ही मैं ऑप्शन में दे दिया हूँ। तो आप लोग को बताना है कि इनलेट वाल्व निम्न में से कहाँ पर खुलता है, टॉप डेड सेंटर या फिर बॉटम डेड सेंटर। तो हम बताए थे कि चार्ज कहाँ से इंटर करता है, वाल्व से करता है। तो वाल्व कहाँ पर रहता है और चार्ज कहाँ से इंटर करता है, इस तरह से कुछ कंबसन चैम्बर रहता है तो यहाँ से चार्ज इंटर करता है, क्योंकि इसी जगह बल्ब लगा हुआ रहता है, वाल्व लगा हुआ रहता है और चार्ज यहाँ से इंटर करता है। तो यह क्या कहते हैं, इसको हम लोग टॉप डेड सेंटर कहते हैं। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि टॉप डेड सेंटर में रहता है वाल्व। ठीक है गाइज। तो गाइज इस वीडियो का यह लास्ट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 15। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो गाइज तो एक बार लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर इस तरह से अगर नेक्स्ट पार्ट आप लोग को चाहिए इस तरह से, और प्रत्येक चैप्टर में बहुत ही महत्वपूर्ण 50-60 इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन टाइप के चाहिए, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि चाहिए, तो ही मैं आगे नेक्स्ट बताऊंगा। क्योंकि अगर आप लोग को पसंद नहीं आ रहा हो तो फिर मैं बना के क्या करूँगा। तो अगर आप लोग को पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं जरूर बनाऊंगा। ठीक है गाइज, तो मेरे वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू गाइज।